अपने आम में टाइटली हग करना ओबीडियंट वन हु फॉलोज वॉट हैज बीन टोल्ड बाई सम अथॉरिटी किसी चीज का कहना मानना जो हमसे हमारे बड़ों ने कहा है सुमीज लेट स्टार्ट विद द चैप्टर फ्रेड the little blue bird was sad. he had been flying with the family to a warm place to spend the winter. freddie's small blue bird tha. "wo apni family ke winter spend kene ke si warm place par ja raha tha. but now he was lost. mummy bird had told him to fly with her. daddy bird had told him to fly with him. वो अब गुम चुका था मम्मी बर्ड और डैडी बर्ड ने उसे साथ उड़ने के लिए बोला था बट ही वॉज लॉस्ट नाउ फ्रेड वॉज हैप्पी टू फ्लाई सो फार ही स्टॉप ऑन द वे टू सी अ लेक ही प्लेड इन द वॉटर सिप द वॉटर सो फ्रेड वॉज हैप्पी क्योंकि वो बहुत दूर जा रहे थे बट उसने रास्ते में एक लेक देखा और वो वहाँ खेलने के लिए रुक गया वेन फ्रेड कॉल्ड आउट टू मम्मी बर्ड एंड डैडी बर्ड देवर नॉट देर जब उसने अपने मम्मी डैडी को आवाज लगाया फ्रेड ने उसके मम्मी डैडी वहां पर नहीं थे ही वॉज वेरी मच द लिटल ब्लू बर्ड बेबी एट द लेक वॉज केड टू सी हिस्स पेरेंट्स मिसिंग नाइट फेल And Fred was alone. और वो बेबी ब्लू बर्ड लेक के पास बहुत डरा हुआ था क्योंकि उसके पेरेंट्स घुम गए थे नाइट हुआ और वो अकेला था वॉट विल आई डू हेयर फेयर इज माई फैमिली क्राइड फ्रेड फिर वो रोने लगा कि मैं यहाँ क्या करूँगा मेरी फैमिली कहाँ है एंड ही स्टार्टेड क्राइम

वेयर वीवर टूगेदर फ्रेड के पेरेंट्स ने उससे कहा था कि अगर कभी तुम खो जाओ तो उस जगह पर जाना जहां पर हम लास्ट मिले थेट बैक टू द लेक ही टोल्ड द लिटल सी बर्ड्स दैट ही वॉज लॉस्ट फिर वो वापस लेक गया और उसने वहां के सी बर्ड्स को बताया कि वो खो गया है देन

मम्मी बर्ड और डैडी बर्ड फ्रेड को वापस लेने के लिए उसके पास आ गए फ्रेड हकड हिज पेरेंट्स ऑल द सी बर्ड्स अराउंड वर हैपी एंड दे क्लैप्ड ही प्रॉमिस टू बी ओबीडियंट और फिर फ्रेड खुश हो गया उसने अपने पेरेंट्स को हक किया एंड प्रॉमिस किया कि वो अब ओबीडियंट बनेगा So groomies, hope you all enjoyed the stories. Thank you.